गाइस, आज हम करने जा रहे हैं एक और 24 आवर्स चैलेंज जिसका नाम है प्रेजेंट बाय मन्नू दी ईटिंग वन कलर फूड फॉर 24 आवर्स। गाइस, आज है हमारे एक चिट्टों का गेम। इन चिट्टों से डिसाइड होगा हम 24 आवर्स में क्या खाएंगे। You are not a devil. चलो चलो आगे बढ़ो। हाँ, we are not a devil. So guys, आज का चैलेंज कुछ ऐसा होगा कि इन शॉर्ट में आपको काट के बताऊंगी क्योंकि बहुत ज्यादा प्रोसीजर कर देते हैं। इन चिट्टों में जो कलर्स लिख रखे होंगे हमें 24 घंटे वो कलर्स खाने हैं। हम किसी का कलर्स नहीं खा सकते। कलर्स दिखाने कलर का फूड खाना है। ओके, तो हम बिना टाइम जाया करें कलर फूडिंग चैलेंज स्टार्ट करें। पर एक इसमें ट्विस्ट है। हम रॉक पेपर करेंगे, कौन किसका चिट निकालेगा। हाँ, हम मतलब जैसे अगर मैं हूँ तो मैं अपने लिए नहीं निकालूंगी, मैं मतलब सिमर या गगन को किसी के लिए भी निकालेगी क्योंकि यार रॉक पेपर नहीं करना। तुम उठाओ। चलो ठीक है, मैं गगन को उठाऊंगी। नहीं नहीं मैं मन्नू दीदी का उठाऊंगा। मैं तेरा उठाऊं? नहीं, आप इसका उठाओगे। अच्छा, मैं इसका उठाऊंगी। सबसे पहले मैं चुनती हूँ गगन दीदी। गगन दीदी की किस्मत 24 आवर्स। अच्छा मैं करती हूँ। सीमा की किस्मत 24 आवर्स। मत दीदी की किस्मत 24 भगवान मुझे कहीं नहीं चाहिए। मैं करती हूँ गगन दीदी की चिट। नहीं, मैं क्या बोलूंगी? तब मैं मुझे अच्छी फीलिंग आ रही है, पता नहीं क्यों मुझे ग्रीन नहीं सकता। ये इसी बात को मेरा जो बचपन नहीं लगती। ओ यहाँ से 3 2 मैं क्या नहीं 3 2 क्या है? उल्टा सॉरी। सिमर चिट्ठी चेंज करना चाहेगा? नहीं यार, हम के लिए दूसरी के साथ। चलो ठीक है, 3 3 इकट्ठे खोलो दोनों। नहीं चलो ठीक है, सिमर खोलेगा। 3 2 महादेव 1। जय जय शिव शंकर। क्या है? क्या ग्रीन है? क्या है? उल्टा पकड़ रखा है तुमने भी मेरी तरह। And it is yellow. Let's go. गाइस, इसका मतलब समझ रहे हो आप? मेरा बैड लक येलो लेके घूम रही थी। मैं आज बहुत ही ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस से आई थी। गाइस, यार इसका मतलब है मेरे अंदर की किस्मत गगन दीदी के पास चली गई क्योंकि मैंने पिक करी थी। मैं आज बहुत ओवर कॉन्फिडेंस बैठी थी। हाँ भाई, आज तो मैं येलो आएगा जो मर्जी करो। और गाइस, येलो पहन के अभी तक की बात मुझे ना करना पड़ेगा। दीदी का आपके प्रोटीन भी आप पड़ेगा। सैलेड ही खाओगे यार, वजन तो बढ़ेगा। हां, करेंगे। और अभी हम स्टोर पे जा रहे हैं जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था। और तब तक के लिए घर पे ही रखी रही है। और जिसके पास हैंड सैनिटाइजर नहीं है मुझे कांटेक्ट कर लीजिए। मेरा नंबर है 4423 इसमें कांटेक्ट करिए। मेरी सैनिटाइजर की दुकान है और गाइस बहुत सैनिटाइजर बांटूंगी फ्री में बढ़ेगा। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? गाइस, हम आपको मिलेंगे, मिलते हैं आपको स्टोर पर। जय हिंद, जय भारत। अभी हम स्टोर के बाहर ही हैं, अभी हम अंदर नहीं गए। और ये है यहाँ पर दिख रहा है। और क्रॉस फिंगर्स अगर कुछ ग्रीन मिल जाए खाने को ढंग का। और मुझे भी क्रॉस फिंगर कुछ ढंग का सीरियस वाला ढंग का खाना मिले। तू बीटरूट भीड़ है। मुझे तो क्रॉस करने की लोड़ नहीं है, मुझे पता है हम प्रोफेशनल ढूंढने में स्मार्ट। ये फ्रंट गेट है बट ये क्लोज है तो हम पीछे से घूम के जाएंगे। मुझे ग्रीन में यही लगा है और मैं यही लूँगी। और साथ में और ये मिल रहा है हमें, ये लेटस ये दोनों की जगह हरी भरी ले लेते हैं। सिमर आपको बास्केट आपने न्यू अपडेट कुछ भी हम मुझे मिल गया यहाँ बनाना हाउस। तो आई एम वेरी हैप्पी। मेरी जान स्टॉप मुझे कुछ मुझे सो गाइस, आपको पता है मेरे पास आया था रेड, तो मैंने अपने रेड कपड़े में चेंज कर लिया है और सभी जो भी मेरे पास कलर आया वही कपड़े में चेंज करेंगे और वो ही सेम खाना खाएंगे। अभी गगन दीदी और सिमर अपना खाने का ढूंढ रहे हैं क्या खाने वाले कौन से कलर में। पर मेरे पास है ये रेड पास्ता। सो बहुत ज़्यादा यम्मी है गाइस देखने में। पर एक बात है कि मैं मेयो नहीं सिर्फ केचप यूज कर सकती हूँ। सो मैं इसे केचप के साथ ही खाऊंगी। और गगन दीदी और सिमर
हजारों सालों तक अपना खाना ढूंढती रह जाए। सो गाइस आपको पता चल गया होगा मुझे येलो चिट मिली है, तो मुझे येलो पहनना पड़ेगा, उसके साथ साथ येलो खाना भी पड़ेगा। तो मैंने उसके लिए ले लिया सब्जी, आलू गोभी ले लिया मैंने, आलू गोभी ले लिया। और आगे बताने क्या खाऊंगा, आई थिंक मैं, हाँ मैगी भी तो है, मैगी और चिप्स। अरे भाई साहब चिप्स लाएंगी तो दो है, पर आगे पता नहीं क्या खाएंगे वो, क्योंकि उससे तो गुजारा नहीं चला सकते। अगर कोई ड्रिंक पड़ी होगी तो ज़्यादा तो देखते हैं आगे, स्टे ट्यून्ड। सो गाइस जैसे कि आपको पता है मेरी चिट्टों में निकला था, हमारी सती की चिट्टों में अलग अलग कलर निकला था, मेरी चिट में निकला था हरा रंग, जो मुझे बिल्कुल ही नहीं पसंद। हरे रंग में आप क्या खाओगे? दाल गोभी सी तो कोई खा सकते हैं आप, और सैलेड खा सकते हो, और कोई ऐसा फल फ्रूट अगर ग्रेप्स वगैरह कुछ ऐसा वो खा सकते हो। और मेरी किस्मत में ये है कि ना ही तो ग्रेप्स हैं और ना ही तो कुछ। अभी फिलहाल जो मैंने डिसाइड किया है, जो मैंने एक चीज अपने लिए डिसाइड की है वो है सैलेड। बाकी मैं ग्रेप्स बाद में खाऊंगी, और ये सड़ी बुसी सी मुझे खानी पड़ेगी, जो मैं खाती हूँ बट बहुत ही रेयर, बहुत ही कम। हाँ ये है कि मेरे इसमें हेल्दी फूड आया, तो हेल्दी है क्या पास्ता खा रहे हैं, आलू भी हेल्दी है बट आलू फैट बढ़ाएगा, ये फैट नहीं बढ़ाएगा। जो मेन रीजन जो मेरी लाइफ में एग्जिस्ट करता नहीं है, फैट एग्जिस्ट करता है बट ये सब एग्जिस्ट नहीं करता। बट चलो खाना ही पड़ेगा मुझे, कुछ भी कर लूँ, रो लूँ धो लूँ, जो मर्जी कर लूँ। ये हेल्दी है, प्रेफर करूँगी खाना, ये सैलेड ही खाना, और मैं खा ही लूँगी अब, और तो मैं कुछ कर नहीं सकती। ब्रोकली तो दो ही खाऊंगी, दो वो कह रहा है 2 ही खाती हूँ। ओह गाइस हम आपको मिलते थोड़ी देर में लिए, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए, हाथ सैनिटाइजर करते रहिए और कोविड-19 से बचिए। हम आपको थोड़ी देर में। सो गाइस ये है हमारा स्नैक्स टाइम। गाइस मुझे जो चीज आ रही है इससे मुझे बहुत डर लगता है, हिट लाइक बोलता है साला किस ब्लॉग की एक्टिंग है, किस ब्लॉग की एक्टिंग है बताना। हाँ कमेंट बनाए किस ब्लॉग में एक्टिंग कर रहे हैं। मुझे कितने सारे बनाना तुमने सामने से रख लिए हैं। और ये चॉकलेट की इसका ये है येलो फूड, और ये भी है काइंड ऑफ फूड, इसमें येलो भी है, हाँ इसमें रेड भी और ग्रीन। इसमें से सेलेक्ट करेंगे ग्रीन आएगा, ग्रीन सेपरेट कर लेंगे हम इसका। इसी मेरे का ये खाना है इसका अभी स्नैक्स के लिए। और मेरे पास है एप्पल्स और स्ट्रॉबेरीज। गाइस एप्पल रेड ही होते हैं, हाँ एप्पल रेड होते हैं ये। और मेरे पास तो ये है ग्रीन ग्रेप्स तो चलो फिर भी बहुत बेटर है। सैलेड से मेरा पेट नहीं भरा, मैंने सैलेड बहुत कम खाया था सैलेड, जिन्हें पसंद नहीं। मैंने ब्रोकली भी छोड़ दी, मैंने क्यूकम्बर्स खाए इसमें से, और बस, और मैंने कुछ नहीं खाया इसमें से। तो और ये जल्दी हम सेपरेट करके खाएंगे, और ये बोला करके मैं खा लूंगी क्योंकि मुझे बहुत भूख लगी, जैसे ये मैंने सो गाइस आपको जैसे पता ही होगा मेरे पास क्या आया होगा, ये सब हमारा डिनर टाइम है। सो मैंने क्या खाया पूरे दिन में, पास्ता, फ्रूट्स, पास्ता। सो अभी भी मैं पास्ता खा रही हूँ, इसमें केचप डाल के, रेड हो गया मिक्स ना। और ये गाइस डिफरेंट है थोड़ा, ये सुबह वाला था हमारा प्लेन सा मतलब, और ये थोड़ा कर्ली वाला पास्ता है ऐसी। और मेरा खाने का मन है, मैंने सुबह खाया है पर अच्छा तो लगता है, बेफालतू की तरह में अच्छा लगता है पर भूल जाता है इंसान। I'm VIP here, yo guys, मेरे पास है मैगी। अच्छा मेरे पास है मैगी, ये मेरे पास मैगी है। ओ मैं वैसे बंदे नहीं, हम VIP है। मेरे पास है ये ग्लूकोजेड। इसके बाद येलो ड्रिंक है, येलो बाहर से इसका देखो ढक्कन वगैरह होने का, देखो येलो है अंदर से, डाल दे अंदर गिलास बाहर से। अच्छा पागल की तरह नहीं सिखा रहा। देखो गाइस मैं इतना लकी है, उसे इतनी अच्छी मील खाने को येलो है। सो गाइस मेरी इन सबसे अच्छी, सबसे सुंदर, सबसे डिलीशियस पूरे ये वर्ल्ड में बहुत कम मिली जाती है, और इसे बहुत ही ज्यादा लोग लाइक भी करते हैं, मतलब तरसते हैं लोग इसके लिए। गाइस गगन जी के पास सबसे ज्यादा खाना है, सबसे ज्यादा। मेरे पास मिला के भी इतना खाना नहीं है जितना गगन जी के
बहुत सारे ऑप्शन डाइट करेगी, मेरे पास से उससे डबल वजन बढ़ाएगी जो खुद का अभी है। इतना सारा खाना गाइस, ये तो फेल ही है उसके सामने, फेल है ये, कुछ नहीं है ये, दोनों कुछ नहीं है। ओ भाई साहब कुछ नहीं है। देखिए खाना, देखिए खाना देखिए खाना। मेरा ये है ग्रीन, गाइस ग्रीन है ये, कोई ये मैं वो नहीं कर सकती। ग्रीन टी। अच्छा ये ग्रीन है, ग्रीन टी है ये, मुझे इसी से काम चलाना पड़ेगा। हाफ मैंने पूरा नहीं भरा, ये इतना था ही, यहाँ तक मैंने पी ली थोड़ी। अब सुबह हो चुकी है, अब हमारा ब्रेकफास्ट टाइम है। और ये मुझे शर्ट दिख नहीं रही होगी, ग्रीन है बट ये ग्रीन है, मैंने बड़ी रेड शर्ट पहनी है दोबारा से। और गाइस अभी हम ब्रेकफास्ट बना रहे हैं, मैं बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी योगर्ट, होममेड स्ट्रॉबेरी योगर्ट। तो गाइस अब है ब्रेकफास्ट टाइम और हमने जो अपने आप अपनी प्रस्तुत कला बनाई है और मेरे पास है ये सबसे ज़्यादा यम्मी स्ट्रॉबेरी योगर्ट। तो ये स्ट्रॉबेरी के अंदर बहुत सारी और मेरे पास ये जैसे कि आपने देखा था ये टमाटर और प्याज और इनके ऊपर मैंने सॉस के दिए केचप और बस मैंने इन्हें उस पर ऐसे करके कब सॉस है कैसे कर रहे हैं यार ये। तो मेरा प्राइस है, मेरा बहुत खुशी हो रही है और दुख भी हो रहा है। मैं जैम के साथ नहीं खा सकता, जैम की मेरा तो मजा ही कुछ हो रहा है। गाइस आज है सैलेड ही बट डिफरेंट टाइप का। ये कटे हुए थोड़े से क्यूक्यूम्बर्स हैं और ये कच्चे टमाटर हैं और ये स्पिनच है। स्पिनच कच्चे कभी टमाटर नहीं होते हैं कच्चे। ये ग्रीन के लिए वो पेड़ पे लगते हैं तो वो गहरे हो जाते हैं। ये कच्चे टमाटर हैं और क्यूक्यूम्बर्स हैं, मुझे यही खाना पड़ेगा, बस कुछ नहीं है। आप कमेंट में बताओ हम तीनों में किसका कलर बेस्ट था और किसने बेस्ट खाना नहीं बेस्ट किसने सबसे ज्यादा बेस्ट निभाया। आप कमेंट में बताना कि कौन इस चैलेंज का विनर है। हाँ। जो आप और जो हारेगा उसको पनिशमेंट मिलेगी। पनिशमेंट वो भी पनिशमेंट कमेंट में बताना, अगले ब्लॉग में कराएंगे। गाइस अगर आपको अगर जो हारेगा ना उसको ना पब्लिक में जाके कोई डेयर करना नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप पनिशमेंट ना, क्योंकि ईगा गंदी को डर है, ईगा गंदी हार जाएगी। तो गाइस सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे आ जाएगा, उसको सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। ऐसे करके ऐसे बजेगी और ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें जो भी कोई आए। और गाइस दिस इज इट फॉर द वीडियो, होप यू गाइस एंजॉय दिस